35,000 रुपए में एक सॉलिड पीसी बिल्ड करना है। ये रहा बेस्ट बजट कॉन्फ़िगरेशन। प्रोसेसर के लिए लो Ryzen 5 बेहतरीन परफॉर्मेंस, इससे पेयर करो Asus Prime A52M के मदरबोर्ड के साथ। सॉल्डोज होगा सेकंड्स में स्टार्ट। स्पीड के लिए क्रूशल 8GB 3200 मेगाहर्ट्ज रैम। बूटअप स्पीड फास्ट रखने के लिए लो SSD। विंडोज होगा सेकंड्स में स्टार्ट। पावर के लिए एंट वैल्यू इको 500 PSU। स्टाइलिश एंट esports 205। स्पीड के लिए क्रूशल 8GB 3200 मेगाहर्ट्ज रैम। बूटअप स्पीड फास्ट रखने के लिए लो SSD। विंडोज होगा सेकंड्स में स्टार्ट। पावर के लिए एंट वैल्यू इको 500 PSU। स्टाइलिश एंट esports 205।